हेलो एवरीवन, आज आम फिफा वर्ल्ड कप 2026 विषय रे किछि गुरुत्व प्रश्न गुड़िक आलोचना करबा। तेबे चलंतु वीडियोटा को आरंभ करबा। आजिर प्रथम प्रश्न, व्हिच 3 कंट्रीज आर जॉइंटली होस्टिंग 3 फिफा वर्ल्ड कप 2026? केउ तीनोटी देश मिसी आयोजन करूची फिफा वर्ल्ड कप 2026? उत्तर होची यूनाइटेड स्टेट्स, मेक्सिको एंड कनाडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच एडिशन ऑफ द फिफा वर्ल्ड कप will be held in 2026? 2026 रे होथिबा फिफा वर्ल्ड कप केते तम संस्करण अटे? उत्तर होची 23 तम। नेक्स्ट क्वेश्चन, द फिफा वर्ल्ड कप टू बी हेल्ड फ्रॉम फिफा विश्व कप 2026 केबे ठारू केबे पर्यंत होची? उत्तर होची 11 जून ठारू 19 जुलाई पर्यंत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी टीम्स आर participating in the FIFA World Cup 2026? फिफा विश्व कप 2026 रे केतोटी टीम अंश ग्रहण करूचंती? उत्तर होची 48। नेक्स्ट क्वेश्चन, which are official mascot for the FIFA World Cup 2026? फिफा विश्व कप 2026 रे मास्कट कौन कौन अछि? उत्तर होची माम्पेल, जैट, क्लच। नेक्स्ट क्वेश्चन, what is the theme of the official campaign for the 2026 फिफा वर्ल्ड कप 2026 फिफा विश्व कप रे थीम कौन अछि? उत्तर होची वी आर 26। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी प्राइज मनी विल द विनर ऑफ द फिफा वर्ल्ड कप 2026 रिसीव? फिफा विश्व कप 2024 रे जीतिबा दल को केते टंका मिलिबो? उत्तर होची 429 कोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, which became the smallest nation by population to qualify in World Cup 2026 history? 2026 विश्व कप रे योग्यता अर्जन करिथिबा देशमानंको मध्यरु जनसंख्या आधार रे सबुठारु छोट राष्ट्र केउंटी हेला? उत्तर होची कुराकाओ। In how many host cities is the FIFA World Cup 2026 being held? फिफा विश्व कप 2026 मोट केतोटी सहर रे आयोजन करा जाउची? उत्तर होची 16। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी मैचेस विल बी प्लेड इन द फिफा वर्ल्ड कप 2026? फिफा विश्व कप 2026 रे केतोटी मैच खेला जिवो? उत्तर होची 104टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच स्टेडियम विल द फिफा वर्ल्ड कप 2026 फाइनल बी प्लेड ऑन 19 जुलाई? केउ स्टेडियम रे फिफा विश्व कप 2026 शेष मैच 19 जुलाई रे खेला जिवो? उत्तर होची न्यूयॉर्क न्यू जर्सी स्टेडियम, MetLife स्टेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ द ऑफिशियल मैच बॉल ऑफ द फिफा वर्ल्ड कप 2026? फिफा विश्व कप 2024 रे मैच बॉलर नाम कोन? उत्तर होची त्रिलंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच स्टेडियम विल द ओपनिंग मैच ऑफ द फिफा वर्ल्ड कप 2026 बी प्लेड ऑन 11 जून? जून 11 रे आरंभ हेला फिफा विश्व कप 2026 था केउ स्टेडियम रे आरंभ हेला? उत्तर होची मेक्सिको सिटी स्टेडियम, स्टाडियो एस्टिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच स्टेडियम बिकम द फर्स्ट होस्ट ओपनिंग मैचेस ऑफ 3 डिफरेंट फिफा वर्ल्ड कप्स? केउ स्टेडियम तीनोटी भिन्न फिफा विश्व कप रो उद्घाटन मैच आयोजन करिथिबा प्रथम स्टेडियम हेला? उत्तर होची स्टाडियो एस्टिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिटवीन व्हिच टू कंट्रीज विल द ओपनिंग मैच ऑफ द 2026 फिफा वर्ल्ड कप बी प्लेड? केउ दुईटी देश मध्यरे प्रथम मैच खेला गला फिफा विश्व कप 2026? उत्तर होची मेक्सिको एंड साउथ अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच ईयर वाज द फर्स्ट फिफा वर्ल्ड कप हेल्ड? प्रथम संस्करण फिफा विश्व कप केउ वर्ष रे होइथिला? उत्तर होची 1930। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन व्हिच कंट्री वाज द फर्स्ट फिफा वर्ल्ड कप हेल्ड? प्रथम फिफा विश्व कप केउ देश रे आयोजन करा जाइथिला? उत्तर होची उरुग्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच कंट्री ऑन द फर्स्ट फिफा वर्ल्ड कप टाइटल? प्रथम फिफा विश्व कप टाइटल केउ देश जीतिथिला? उत्तर होची उरुग्वे। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच कंट्री होल्ड्स द रेकर्ड फॉर विनिंग द फिफा वर्ल्ड कप द मोस्ट टाइम्स? केउ देश सर्वाधिक फिफा विश्व कप रे प्रथम स्थान अधिकार करिछि? उत्तर होची ब्राजिल, 5 थर जीतिछि। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ फिफा? फिफा रो फुल फॉर्म कोन?
उत्तर होची फेडरेशन इंटरनेशनल डे फुटबॉल एसोसिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, आफ्टर हाउ मेनी इयर्स इज द फीफा वर्ल्ड कप हेल्ड? केते वर्षरे थरे फीफा विश्वकप आयोजन हेबो? उत्तर होची 4 वर्षरे। नेक्स्ट क्वेश्चन, who holds the record for scoring most goals in world cup history? विश्वकप इतिहास रे सर्वाधिक गोल स्कोर करिवार केते थर रेकर्ड काहा नामरे अछि? उत्तर होची मिरस्लाव क्लोस, 16 goals. Next question, who is the only player to win the 3 FIFA World Cups? 3 थर फिफा विश्वकप जीतिथिबा एकमात्र खेलाड़ी किए? उत्तर होची पिले। Next question, in which country was the FIFA World Cup 2022 held? केउं देशरे फिफा विश्वकप 2022 आयोजन करा जायथिला? उत्तर होची कतार। नेक्स्ट क्वेश्चन, which country on the FIFA World Cup 2022 फिफा विश्वकप 2022 टाइटल केउं देश जीतिथिला? उत्तर होची अर्जेंटीना। नेक्स्ट क्वेश्चन, which country on the FIFA World Cup 2018 केउं देश 2018 फिफा विश्वकप जीतिथिला? उत्तर होची फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन, which FIFA World Cup edition were cancelled due to World War II? केतेतम फिफा विश्वकप को द्वितीय विश्वयुद्ध हेउथिबारु बातिल करा जायथिला? उत्तर होची 1942 ଆଉ 1946 ର। नेक्स्ट क्वेश्चन, what was the original name of the FIFA World Cup trophy that was later changed? फिफा विश्वकप ट्रॉफीर मूल नाम कौन थिला जहाँ परवर्ती समय रे अन्य नाम रे नामित करागला? उत्तर होची जुलियस रिमे ट्रॉफी। यह थिला आजिर शेष प्रश्न। आपण मानकु भल लागिथिले प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट